अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बारिश हो रही है। पीछे आप चेक करेंगे बहुत ही तेज़ हवा चल रहा है, बारिश हो रहा है, चमक भी रहा है बादल चारों तरफ से। मौसम बहुत अच्छा है, लेकिन सब कुछ नॉर्मल दिख रहा है। सामने देखेंगे रोड